ब्रज में होली का त्योहार हमेशा बड़े धूमधाम से मनाया जाता था, लेकिन इस दिन का सबसे खास आकर्षण राधा और कृष्ण की होली होती थी। ये कहानी न केवल रंगों की होती है, बल्कि प्रेम और भक्ति का भी अद्भुत मिश्रण है। इस दिन को लेकर ब्रजवासियों के दिलों में विशेष जगह थी, क्योंकि राधा और कृष्ण के बीच जो प्रेम था, वो पूरे गांव में फैल जाता था। होली की तैयारी। गोपियां और गांव वाले होली के पर्व को लेकर बेहद उत्साहित थे। हर कोई अपने घरों को सजाने, रंगीन गुलाल तैयार करने और स्वादिष्ट पकवान बनाने में व्यस्त था। गोकुल में हर जगह रंग बिरंगे फूल बिछाए जा रहे थे। महिलाएं राधा और कृष्ण के विवाह के बारे में भी बातें कर रही थीं, क्योंकि इस दिन राधा और कृष्ण के प्रेम का उत्सव और भी बढ़ जाता था। लेकिन राधा और कृष्ण के लिए ये होली कुछ खास थी। कृष्ण ने इस दिन के लिए एक विशेष योजना बनाई थी। उन्होंने सोचा कि इस होली पर राधा को अपने दिल का रंग दिखाना चाहिए। कृष्ण ने राधा को रंग में रंगने का निश्चय किया, लेकिन सिर्फ रंग नहीं, बल्कि वो चाहते थे कि राधा को ये एहसास हो कि उनका प्रेम और भक्ति रंगों से कहीं अधिक है। राधा और कृष्ण की होली। जैसे ही होली का दिन आया, कृष्ण बांसुरी बजाते हुए राधा के पास पहुंचे। राधा अपनी दोस्तों के साथ झूला झूल रही थी और कृष्ण ने उन्हें अचानक गुलाल से रंग दिया। राधा मुस्कुराई, लेकिन उन्हें कृष्ण की शरारत का अंदाजा था। कृष्ण ने राधा को देखते हुए कहा, राधा, इस बार होली कुछ खास है। इस रंग को तुम मेरे दिल से पाओगी। राधा ने कृष्ण के शब्दों को समझते हुए अपने हाथों में गुलाल लिया और कृष्ण के चेहरे पर रंग डाला। कृष्ण का चेहरा रंग बिरंगा हो गया, लेकिन उनका दिल राधा के प्रेम से और भी रंगीन हो गया। उसके बाद कृष्ण ने अपनी सभी गोपियों को आमंत्रित किया और सबने मिलकर एक रंगीन होली खेली। कृष्ण ने सबको रंगों से सराबोर किया, लेकिन राधा का रंग उनके दिल में सबसे खास था। कृष्ण की शरारत और राधा का प्रेम। are the brightness of my heart. जब कृष्ण ने अपनी शरारत से राधा को परेशान करना शुरू किया, उन्होंने राधा से कहा, देखो राधा, मैं तुम्हारे बिना कहीं नहीं जा सकती, तुम ही हो मेरी होली। राधा मुस्कुरा दी और बोली, कृष्ण, तुम जो कहते हो वो मेरे दिल में बसा है, और इस होली में तुम मेरे रंग से रंग चुके हो। राधा ने फिर कृष्ण से कहा, लेकिन तुम ये भूल गए हो कि होली के रंग केवल बाहर नहीं, बल्कि दिल में भी होते हैं। कृष्ण ने राधा की बातों को गंभीरता से सुना और उनकी आंखों में वो गहरा प्रेम देखा जो शब्दों से भी कहीं अधिक था। होली का सच और संदेश। होली केवल एक दिन का पर्व नहीं था, बल्कि ये जीवन में प्रेम, भक्ति और एकता का प्रतीक बन गया था। कृष्ण ने राधा से कहा, राधा, यही तो है असली होली। ये रंग जो तुमने मेरे दिल में भर दिया है, वो कभी भी मिटने वाला नहीं है। ये रंग कभी भी फीका नहीं पड़ेगा। गोपियां, ब्रजवासियों और राधा कृष्ण के रिश्ते का ये रंगीन पहलू ब्रज के हर घर में छा गया था। हर कोई इस दिन के बाद ये जानने लगा कि होली केवल रंगों से नहीं, बल्कि दिलों के रंग से भी होती है। होली का पर्व अब प्रेम का पर्व बन गया था। राधा और कृष्ण की होली ने ब्रजवासियों को ये सिखाया कि प्रेम का रंग सबसे सुंदर और स्थायी होता है। ये रंग कभी नहीं मिटता, चाहे बाहर का रंग कितनी बार बदल जाए। कृष्ण ने ये साबित किया कि प्रेम, भक्ति और सच्ची भावना का रंग कभी भी फीका नहीं पड़ता। हर साल होली का त्योहार अब केवल एक त्योहार नहीं, बल्कि राधा और कृष्ण के प्रेम का उत्सव बन गया था। ये दिन ब्रजवासियों के दिलों में बसा था और हर कोई इस दिन को राधा और कृष्ण की तरह सच्चे प्रेम और समर्पण के साथ मनाता था। राधा कृष्णा की होली का संदेश। इस दिन ने ये सिद्ध कर दिया कि प्रेम ही सबसे बड़ा रंग है। जीवन की होली केवल तभी सही होती है जब वो प्रेम, सम्मान और भक्ति से भरी हो। कृष्ण और राधा की होली हमें ये सिखाती है कि हमें हमेशा अपने दिलों में प्रेम का रंग भरना चाहिए, और ये रंग कभी फीका नहीं पड़ता। यही थी राधा और कृष्ण की होली की विस्तारित कहानी, जिसमें न केवल रंग थे, बल्कि उनके प्रेम और भक्ति का गहरा संदेश था।